हाय फ्रेंड्स, ये है होको आमची मैंगो आइसक्रीम। मैं इसे बहुत टाइम से लेना चाह रही थी बट इसका टाइम आज था लेने का। लेट्स ट्राई। आई नो ये काफ़ी लेट है मेरा रिव्यू। इट्स अ मैंगो और आइसक्रीम बिकॉज बोथ टेस्ट लाइक अ ड्रीम। ओके, बॉक्स इसका पहले से खुला हुआ है। दिस आइसक्रीम लुक्स लाइक दिस। ओह माय गॉड, दिस इज क्रैक्ड। ऐसे पैकेट में आती है, ये टूटी हुई है वही है। ओके गाइज, ये थोड़ी सी क्रैक्ड है जिसको देख के आई फील रियली बैड, बट कोई नहीं, मुंह में जाके भी टूटी जाएगी। दिस आइसक्रीम इज नॉट दैट वाओ जितना लोग इसके बारे में बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इट्स गुड, नॉट दैट वाओ, नॉट वर्थ द प्राइस।